हमें जमाई क्यों आती है, चलिए जानते हैं। यॉर्निंग एक नेचुरल रिफ्लेक्स है। जब हम थके हुए, या स्लीपी होते हैं तब ब्रेन थोड़ा स्लो हो जाता है और उसका टेम्परेचर भी थोड़ा बढ़ जाता है। जमाई लेने से हम डीप ब्रेथ लेते हैं जिससे ब्रेन तक ज़्यादा ऑक्सीजन और ब्लड फ्लो पहुंचता है। इससे ब्रेन कूल होता है और अलर्ट फील करता है। यॉर्निंग कंटेजियस भी होती है। किसी और को जमाई लेते देखकर हमें भी जमाई आ जाती है क्योंकि ये एम्पैथी और सोशल बॉन्डिंग से कनेक्ट होता है। इस तरह जमाई हमें फ्रेश फील कराती है और ब्रेन को रीसेट करती है।